ब्रेक के अंदर स्क्वील नॉइज क्या होती है? ब्रेक के अंदर जो स्क्वील नॉइज, जब ब्रेक पैड खत्म हो जाता है या खत्म होने के करीब हो जाता है और मेटल के साथ कांटेक्ट हो जाता है, तो ये आवाज आती है। इसके आमतौर पे वाइब्रेशन और फ्रिक्शन की वजह से ये आवाज आती है। इसके ऊपर ग्रीस को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ब्रेक पैड को रिप्लेस करना जो है वो जरूरी है। जो कैलिपर होता है, इसकी साइड पिनों के ऊपर हल्की सी ग्रीस जो है इसको अप्लाई करें। ब्रेक ग्रीस को ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे जो ब्रेक है उसकी परफॉर्मेंस के ऊपर असर पड़ता है। ब्रेक के ऊपर जो ग्रीस यूज होती है उसको हाई टेम्परेचर ग्रीस कहते हैं, यानी कि जब गाड़ी की ब्रेक लगती है, टेम्परेचर बढ़ता है तो ये ग्रीस पिघलती नहीं है। इसलिए आपको हाई टेम्परेचर ग्रीस जो है वो उसका ही इस्तेमाल करना है। आमतौर पर जो मैकेनिक्स है वो हाई टेम्परेचर ग्रीस को इस्तेमाल नहीं करते। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो कर लें।